العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیز طلبہ، آج ہم درس نمبر 95 کا آغاز کر رہے ہیں. گزشتہ دو درس میں آپ لوگوں کے سامنے مفسر کی تعریف اور اس کی دو مثالیں تفصیل کے ساتھ بیان کر چکے ہیں. آج کے درس میں مفسر کی تیسری، چوتھی، پانچویں مثالیں سمجھانے کی کوشش کریں گے، اور یہ بھی بتلائیں گے کہ نص اور مفسر کے درمیان حکم میں ٹکراؤ اور تعارض ہو جائے تو مفسر کو ترجیح ہوگی، کیونکہ مفسر میں نص سے زیادہ ظہور ہوتا ہے. آئیے دیکھیے اسکرین پر مصنف رحمہ اللہ کی عبارت کو ایک مرتبہ پڑھ لیتے ہیں. وَلَوْ قَالَ لِفُلَانٍ عَلَيَّ أَلْفٌ مِّن ثَمَنِ هَذَا الْعَبْدِ أَوْ مِّن ثَمَنِ هَذَا الْمَتَاعِ فقوله علي ألف نص في لزوم الألف إلا أن احتمال التفسير باق فبقوله من ثمن هذا الأبد أو من ثمن هذا المتاع بين المراد به فيترجه المفسر على النص حتى لا يلزمه المال إلا عند قبض الأبد أو المتاع وقوله لفلان علي ألف ظاهر في الإقرار نص في نقد البلد فإذا قال من نقد بلد كذا يترجه المفسر على النص فلا يلزمه نقد البلد بل نقد بلد كذا وعلى هذا نزائره. عزیز طلبا، آنے والی تیسری اور چوتھی مثال سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے، تیسری، چوتھی، پانچویں مثال سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ مفسر اور نص میں تعارض آ جائے اور ٹکراؤ ہو جائے تو مفسر کو نص پر ترجیح دی جائیں گی. اس لیے کہ مفسر میں نص سے زیادہ ظہور ہوتا ہے. مصنف رحمہ اللہ نے عنوان میں یہ حکم تو ذکر نہیں کیا، لیکن معنون اور تفصیل سے یہ حکم ظاہر ہوتا ہے کہ نص اور مفسر کے تعارض کے وقت مفسر کو نص پر ترجیح دی جائے. نص اور مفسر کے تعارض کے وقت مفسر کو نص پر ترجیح دی جائیں گی. دیکھیے تیسری مثال، کسی آدمی نے ان الفاظ سے اقرار کیا، لفلان علی الف من ثمنی ھذا العبد، فلا آدمی کے مجھ پر 1000 روپے ہے، اس غلام کی قیمت کے. تو اس آدمی کا قول علیہ الفن، اپنے ذمے 1000 روپے لازم ہونے کا اقرار کرنے میں نص ہے، کیونکہ حرف علا لزوم اور عجب ہی کو بیان کرنے کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس نص کا تقاضا یہ ہے کہ 1000 کی ادائیگی اس پر فی الفور واجب ہو، مگر قول مذکور میں تفسیر کا احتمال باقی ہے کہ یہ 1000 کس وجہ سے لازم ہے، کہ اس آدمی نے اس سے قرضہ لیا ہے، یا کوئی چیز خریدی ہے، یا اس کے پاس امانت ہے. پھر جب قائل نے
मिन समनी हादल अब्दी, कहकर बयान कर दिया कि 1000 इस गुलाम के दाम हैं, तो अब उसका कौल अलैया अल्फुन मुफस्सर हो गया। और मुफस्सर को नस पर तरजीह होगी, यानी ये 1000 रुपये गुलाम के दाम के वाजिब होंगे और मुश्तरी पर दाम की अदायगी उसी वक्त वाजिब होती है जब मबी उसको मिल जाए, लिहाजा जब तक गुलाम उसके कब्ज़े में नहीं आ जाता 1000 की अदायगी उस पर वाजिब न होगी। अज़ीज़ तलबा, नस तकाजा कर रही है कि फ़ौरन वाजिब हो और मुफस्सर तकाजा कर रहा है के कब्ज़े के बाद वाजिब हो, तो यहाँ पर नस मुफस्सर को नस पर तरजीह दी जाएगी। अगर वो ये तफसीर न करता तो उस पर 1000 फौरन अदा करने वाजिब होते। चौथी मिसाल, अगर किसी आदमी ने कहा लिफुलानिन अलैया अल्फुन मिन समनी हादल मता, काइल का ये कौल अलैया अल्फुन अपने जुम्मे 1000 रुपये लाजिम होने का इकरार करने में नस है, क्योंकि हरफ अला लुजूम और वजूब ही को बयान करने के लिए इस्तेमाल होता है। इस नस का तकादा यह है कि 1000 की अदायगी उस पर फिलफौर वाजिब हो, मगर कौले मज़कूर में तफसीर का एहतमाल है कि यह 1000 किस वजह से लाजिम है, कि खरीदने की वजह से, कोई चीज़ खरीदने की वजह से लाजिम है, या कर्ज़ा लेने की वजह से लाजिम है, या अमानत और वदियत रखने की वजह से लाजिम है। फिर जब काइल ने मिन समनी हादल मता कहकर बयान कर दिया कि 1000 इस गुलाम के 1000 इस सामान के दाम है, तो अब उसका कौल अलैया अल्फुन मुफस्सर हो गया और मुफस्सर को नस पर तरजीह होगी, यानी ये 1000 रुपये गुलाम या सामान के दाम के वाजिब होंगे और मुश्तरी पर दाम की अदायगी उसी वक्त वाजिब होती है जब मबी उसको मिल जाए, लिहाजा जब तक सामान उसके कब्ज़े में नहीं आ जाता 1000 की अदायगी उस पर वाजिब न होगी। अगर वो ये तफसीर न करता तो उस पर फौरन 1000 रुपये अदा करने वाजिब होते। अजीज तलबा, पांचवी मिसाल, वकौलुहु लिफुलानिन अलैया अल्फुन ज़ाहिरुन फिल इकरारी, अज़ीज़ तलबा, ख़रीद व फ़रोख्त और दिगर मामलात में जब किसी सिक्के का नाम अलल इतलाक लिया जाए, ये ना बयान किया जाए कि कहाँ का सिक्का, तो नकदे बलद यानी उसी शहर का राइज सिक्का मुराद होगा जहाँ ये मामला हो रहा है। मसलन हमारे मुल्क हिंदुस्तान में मुतलक रुपये से हिंदुस्तानी रुपया ही मुराद होगा। सो अगर किसी ने लिफुलानिन अलैया अल्फुन मिन नकदी बलदी बुखारा, यानी फुला के मेरे जुम्मे 1000 रुपये बुखारा मुल्क के सिक्के हैं, तो उसका ये कौल अलैया अल्फुन इकरार के माना में जाहिर है, क्योंकि हरफ अला से यही माना समझ में आता है और नकदे बलद के माना में नस है, नकदे बलद के माना में नस है। लेकिन जब मुतकल्लिम ने मिन नकदी बलदी बुखारा कहकर अपनी मुराद की तफसीर कर दी कि बुखारा मुल्क का सिक्का मुराद है, तो अब उसका कौल अलैया अल्फुन मुफस्सर हो गया और मुफस्सर को नस पर तरजीह होती है।
इस बिना पर उसके ऊपर उस बयान करदा मुल्क के 1000 सिक्के वाजिब होंगे, नकदे बलद वाजिब न होंगे। अज़ीज़ तलबा, आइए अब हम इबारत का तर्जमा करते हैं। वलौ काला, और अगर कोई शख्स कहे कि फुला के मेरे ऊपर 1000 रुपये लाजिम है, मिन समनी हादल अब्दी, इस गुलाम के दाम से, इस गुलाम के समन से, औ मिन समनी हादल मता, या इस सामान के समन से, तो काइल का कौल अलैया अल्फुन, 1000 के लाजिम होने में नस है, मगर तफसीर का एहतमाल बाकी है। तो अपने कौल मिन समनी हादल अब्दी से और या मिन समनी हादल मता से उसने मुराद को वाजे कर दिया, तो मुफस्सर को नस पर तरजीह होगी। यही वजह है कि इकरार करने वाले पर माल लाजिम नहीं होगा, मगर गुलाम पर कब्ज़ा करने के वक्त या सामान पर कब्ज़ा करने के वक्त। वकौलुहू और काइल का कौल लिफुलानिन अलैया अल्फुन, फुला का मेरे ऊपर 1000 रुपये लाजिम है, तो ज़ाहिरुन फिल इकरार, इकरार में ज़ाहिर है। नस्सुन फी नकदील वी नकदील बलद, शहर के सिक्के राइजुल वक्त में नस है। फ़ैदा काल, फिर जब उसने कहा मिन नकदी बलदी कदा, फिर जब उसने कहा मिन नकदी बलदी कदा कि फूला मुल्क के सिक्कों से, तो यतरज्जहुल मुफस्सरु अलल्बास, तो मुफस्सर को नस पर तरजीह होगी। फला यल्ज़मुहु नकदुल बलद, और उस पर सिक्के राइजुल वक्त लाजिम नहीं होगा, बल्कि फुला मुल्क का सिक्का लाजिम होगा। वाला हादा नज़ाइरुहु, और इसी पर दूसरे नज़ाइर को कयास कर लो। अज़ीज़ तलबा, वाला हादा नज़ाइरुहु, इन मस्कुरा मिसालों पर नस और मुफस्सर की दूसरी मिसाल और दूसरे नज़ाइर को कयास कर लो। मसलन उनकी एक नज़ीर और मिसाल ये है कि एक हदीस में है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, अल-मुस्तहादतु ततवद्दउ लिकुल्लि सलातिन, कि मुस्तहादा औरत हर नमाज के लिए वज़ू करेंगी। ये फरमान हर नमाज के लिए मुस्तहाजा के वज़ू करने में नस है, लेकिन इसमें हर नमाज के वक्त के लिए वज़ू का एहतमाल भी मौजूद है कि लिकुल्ली सलातिन में लाम वक्त के माना में हो, जैसे अकीम सलाता लिदुलू की शम्स, नमाज कायम करो सूरज ढलने के वक्त। अकीम सलाता लिदुलू की शम्स, नमाज कायम करो सूरज ढलने के वक्त, तो अकीम सलाता में लाम वक्त के माना में है। एक दूसरी हदीस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी मुराद की तफसीर वाज़े कर दी, एक सहाबिया को इस्तेहाज़ा की तकलीफ थी, तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वज़ू के मुतालिक पूछा, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें इरशाद फरमाया, तवद्दई लिवक्ति कुल्ल सलात, हर नमाज के वक्त के लिए वज़ू किया कर, तो इस मुफस्सर को नस पर तरजीह होगी। और मुस्तहादा औरत हर नमाज के वक्त के लिए वज़ू करेंगी और इस वज़ू से मुतअद्दिस फ़राइज पढ़ सकेंगी, और यही मसलक इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का है। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह के यहाँ हर फ़र्ज़ के लिए अलग अलग वज़ू करेंगी, एक वज़ू से मुतअद्दिद फ़राइज़ का पढ़ना जायज़ नहीं। उनकी दलील अल-मुस्तहादतु ततवद्दउ लिकुल्लि सलात है, लेकिन इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने तवद्दई लिकुल्लि सलात को मुफस्सर होने की वजह से तरजीह दी है। दाई में नकसीर सलसलुल बौल वगैरह का माज़ूर आदमी वज़ू करने में मुस्तहादा औरत के
हुक्म में है कि ये माजूरीन हर नमाज के वक्त के लिए वजू करके इस वजू से मुतअद्दिद फराइज पढ़ सकते हैं, और नमाज का वक्त निकलते ही उनका वजू भी टूट जाएगा और दूसरी नमाज के वक्त के लिए अलग वजू करना पड़ेगा। अज़ीज़ तलबा, उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.